हेलो स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू सी कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। इन आवर लास्ट पीरियड वी हैव स्टडीड थर्ड लॉ ऑफ मोशन। इन थर्ड लॉ ऑफ मोशन वी हैव स्टडीड दैट एवरी एक्शन देयर इज अ इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन। दैट इज व्हाट वी हैव स्टडीड इन थर्ड लॉ ऑफ मोशन। बट वी हैव स्टडीड दैट द एक्शन फोर्स विल बी एक्टिंग ऑन वन ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड द रिएक्शन फोर्स विल बी एक्टिंग ऑन अनदर ऑब्जेक्ट। मीन्स the two forces will be act on two different objects, and that is why their output is different. Now we are going to study conservation of momentum. What is meant by momentum? We have studied in our last period that momentum means mass into velocity. If we multiply mass with velocity, that is what we get a momentum. We denote momentum by p, and its formula is mass into velocity. Okay. Conservation of momentum means what? We have studied earlier law of conservation of energy, in which we have studied that energy can neither be created nor be destroyed. It can be converted from one form to another. In the same way, we are studying conservation of momentum. Means momentum will also be the same before or after interaction of the objects. Okay, suppose I have two objects, first object and this one is another object. First object have mass 2 kg, second object is of mass first object is of mass 1 kg and second object is of mass 2 kg. Both the object one of the object is steady state. For example, the 1 kg object is stationary at this position and 2 kg object is moving with velocity of 2 m/s. Okay. So in this case, if I am going to find out the momentum of this situation, then in that case we will find that there will be some of the mass of this, and this is the, its velocity is 0. If for example the velocity of first object is 0 and the mass is 1, means momentum is 1 into 0, that is 0. And for the second object, this one is the momentum of first object. Now I am going to find out the momentum of second object. Mass of the second object is 2 kg, and the momentum, means velocity, is 2 m/s. That means momentum will be 4. Okay. So addition of the momentum is 4. Then after collision, we will find that the momentum gets shifted from first object to another, because this object is stationary at this position, and when this second object get in contact with the first object, some of the velocity of this object will be transferred to the first object, and the velocity of second object get reduced in same comparison. And we will find that the summation of these two momentum, means momentum of first object and momentum of second object after collision will also be the 4. Okay. So from this we can say that the momentum before collision of the objects is exactly the same with the momentum after collision of the object. तो यहाँ पे हमने समझने की कोशिश करी है कि जो conservation of momentum होता है, यहाँ से हमने क्या समझा कि कोई भी दो object एक दूसरे के साथ अगर interaction में आते हैं, तो उनके interaction में आने से पहले का momentum और interaction में आने के बाद का momentum दोनों केस में आपको सेम ही मिलने वाला है। मतलब मोमेंटम बिफोर कोलिजन विल ऑल्सो बी इक्वल विद मोमेंटम आफ्टर कोलिजन। ओके, तो इसी चीज को समझने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है। हमने क्या किया, हमारे पास में ये दो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट ए एंड ऑब्जेक्ट बी, ठीक है। अगर इन दोनों के बीच में कुछ कोलिजन हो जाता है, तो कोलिजन के पहले का मोमेंटम वो इक्वल रहेगा कोलिजन के बाद के मोमेंटम के साथ। पर उसको निकालोगे कैसे, उसके लिए फॉर्मूला होना चाहिए हमारे पास में। तो वही फॉर्मूला मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ। फॉर्मूला कुछ इस तरह से है, एम ए इंटू वी ए प्लस एम बी इंटू वी बी इक्वल टू एम ए इंटू वी ए प्लस एम बी इंटू वी बी। तो यहाँ पे देखिए, एम ए इंटू वी ए का मतलब क्या हुआ, फर्स्ट ऑब्जेक्ट का मास इंटू फर्स्ट ऑब्जेक्ट की इनिशियल वेलोसिटी। क्या बोला है मैंने, यू ए, ठीक है। एक मिनट, यहाँ पे ये क्या है हमारा, यू ए है और ये यू बी है, और ये क्या है, वी ए है और वी बी है। तो फर्स्ट ऑब्जेक्ट का मास इंटू फर्स्ट ऑब्जेक्ट का इनिशियल मोमेंटम,
इनिशियल वेलोसिटी, देन सेकंड ऑब्जेक्ट का मास इनटू सेकंड ऑब्जेक्ट का इनिशियल वेलोसिटी। इसका जो आपका आंसर आएगा वो सेम होना चाहिए, फर्स्ट ऑब्जेक्ट का मास इनटू फर्स्ट ऑब्जेक्ट की फाइनल वेलोसिटी, फर्स्ट सेकंड ऑब्जेक्ट का मास इनटू सेकंड ऑब्जेक्ट की फाइनल वेलोसिटी, ठीक है ना। मतलब कोलिजन के पहले, ये जो मेरा था ये क्या है, कोलिजन के पहले का है, ठीक है, आप क्या बोल सकते हो उसको, बिफोर कोलिजन, और ये क्या है, आफ्टर कोलिजन। तो कोलिजन के पहले जितना भी मोमेंटम आपका आता है एडिशन करके, वही सेम मोमेंटम आपका कोलिजन के बाद में भी आना चाहिए, और यही आपका एक फॉर्मूला है सिंपल सा। तो इसको समझने के लिए हम एक सिंपल सा न्यूमेरिकल यहां पे ले लेते हैं, जिससे हमें समझने में थोड़ा सा आसान हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स, हमारे पास जो न्यूमेरिकल है वो कुछ इस तरह से है, अ बुलेट ऑफ मास 20 ग्राम इज हॉरिजॉन्टली फायर्ड विद अ वेलोसिटी ऑफ 150 मीटर पर सेकंड फ्रॉम अ पिस्टल ऑफ 2 kg, व्हाट इज द रिकॉइल वेलोसिटी ऑफ द पिस्टल। हमने जो लास्ट पीरियड के अंदर पढ़ा था थर्ड लॉ ऑफ मोशन, उसी के ऊपर बेस्ड हमें ये क्वेश्चन दिया हुआ है, जिसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, काफी सिंपल सा क्वेश्चन है। तो इसके अंदर मैं आपको जो जो गिवन दिया हुआ है इसको मैं पहले लिख लेता हूं। उन्होंने बोला अ बुलेट ऑफ मास 20 ग्राम, तो मास ऑफ द बुलेट मुझे यहां पे गिवन है कितना है, 20 ग्राम, पर ग्राम हमारा जो है वह एसआई यूनिट नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा केजी में। तो कोई भी टर्म अगर ग्राम में दी है उसको केजी में करना है तो उसको डिवाइड करना पड़ता है 1000 से, तो यहाँ पे एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे 20 है, मतलब ये नंबर 2 digit पीछे की ओर जाएगा, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा 0.02 kg। ओके, तो मैंने 20 ग्राम के मास वाले ऑब्जेक्ट को कन्वर्ट कर दिया है केजी में, जिसकी वैल्यू आ रही है 0.02 kg। हॉरिजॉन्टली फायर्ड विद द वेलोसिटी ऑफ 150 मीटर पर सेकंड, तो यहां पे मुझे दी है वेलोसिटी ऑफ बुलेट जो कितनी है 150 मीटर पर सेकंड, तो ये तो मेरा एसआई यूनिट है, इसको कुछ भी कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। फ्रॉम अ पिस्टल ऑफ मास 2 kg, तो इसके ऊपर जो मतलब जिस पिस्टल का यूज करके मैंने ये बुलेट को फायर किया है उस पिस्टल का भी मास मुझे गिवन है, तो मास ऑफ पिस्टल मैं एमपी करके लिखता हूं, और उसकी वैल्यू मुझे पता है कितनी है 2 kg, तो ये ऑलरेडी केजी में दिया है, इसको भी कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। व्हाट इज द रिकॉइल वेलोसिटी ऑफ द पिस्टल, तो इस केस में रिकॉइल वेलोसिटी पिस्टल की क्या होगी, ये हमें फाइंड आउट करने के लिए बोला है। तो देखो बहुत ही सिंपल सा प्रॉब्लम है, वेलोसिटी ऑफ पिस्टल मुझे पता नहीं है, तो इसको मैं निकाल लेता हूं। तो अभी जो मैंने आपको समझाया, मोमेंटम बिफोर कोलिजन इक्वल होता है हमेशा मोमेंटम आफ्टर कोलिजन के साथ, तो देखो मैं इसको कैसे निकालता हूं, मैं पहले निकाल लेता हूं मोमेंटम बिफोर कोलिजन, इसको मैं पहले अलग से निकाल लेता हूं, और उसके बाद में मोमेंटम आफ्टर कोलिजन को मैं यहां पे फाइंड आउट कर लूंगा, ठीक है ना। तो बिफोर कोलिजन अगर मोमेंटम मुझे निकालना है तो मैं क्या निकालूंगा, मोमेंटम ऑफ द बुलेट प्लस मोमेंटम ऑफ द गन या फिर पिस्टल। तो मोमेंटम ऑफ द बुलेट मुझे निकालना है, क्या निकाल रहा हूं मैं, मोमेंटम ऑफ बुलेट प्लस सेकंड क्या निकालना है, मोमेंटम ऑफ पिस्टल, ठीक है। तो लगाओ फॉर्मूला, मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मास इनटू वेलोसिटी। तो मोमेंटम ऑफ द बुलेट कोलिजन के पहले कितना था, तो मास ऑफ द बुलेट तो सेम ही है ना, वो कितना है 0.02 kg, और स्पीड कितनी है मतलब वेलोसिटी कितनी है, शुरुआत में जब अपने गन में से गोली निकाली नहीं थी उस केस में क्या थी, तो उस केस में उसकी वैल्यू क्या थी, जीरो थी शुरुआत में, है ना, तो वो कह रहे वैल्यू क्या है हमारी, जीरो है। उसके बाद मोमेंटम ऑफ पिस्टल निकालना है, तो पिस्टल का मास भी हमें दिया हुआ है, कितना है पिस्टल का मास 2 kg, बट पिस्टल भी शुरुआत में रुकी हुई थी मतलब वो भी जीरो है, तो यहाँ पे अल्टीमेटली मुझे जो वैल्यू मिलने वाली है मोमेंटम की वो तो जीरो ही होगी। अभी ये हो गया आप कोलिजन के पहले का मोमेंटम, अभी मैं निकालता हूं कोलिजन के बाद का मोमेंटम, अभी हमें निकालना है कोलिजन के बाद का मोमेंटम। तो कोलिजन के बाद का मोमेंटम कैसे निकालोगे, तो देखो मोमेंटम आफ्टर कोलिजन, तो कोलिजन के बाद का मोमेंटम निकालने का भी सेम उसी तरह से है, पहले आप क्या करोगे, मोमेंटम ऑफ द बुलेट प्लस मोमेंटम ऑफ द पिस्टल। तो मोमेंटम ऑफ द बुलेट निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मास ऑफ द बुलेट लेना होगा, तो मास ऑफ द बुलेट मुझे दिया हुआ है ना, मास ऑफ बुलेट मेरा कितना था, मास ऑफ बुलेट था 0.02 kg, ठीक है, इनटू वेलोसिटी जो है बुलेट की
फायरिंग करने के बाद वो क्या है 150 है ना, मुझे दिया होता 150 मीटर पर सेकंड। इसमें मैं ऐड करता हूं मोमेंटम किसका, पिस्टल का, तो पिस्टल का मास कितना है 2 kg, और मोमेंटम मुझे मतलब वेलोसिटी जो है पिस्टल की वो मुझे पता नहीं है, तो मैं उसको वीपी ले लेता हूँ फिलहाल। वैल्यूज पुट अप करो, 150 को 2 से अगर मल्टीप्लाई करोगे तो कितना होगा, 150 को 2 से करोगे तो 300 हो जाता है, बट दो अंकों के बाद पॉइंट देना पड़ेगा, मतलब वैल्यू आई मेरी 3 और ये है 2 VP, तो ये मेरे पास में मिला 2 VP + 3, ये है मेरा मोमेंटम आफ्टर कोलिजन। तो ये इक्वल होना चाहिए मोमेंटम बिफोर कोलिजन, जिसकी वैल्यू मेरे पास में थी 0। अभी इसको कर लेते सॉल्व, तो +3 इक्वल टू से उधर जाएगा तो हो जाएगा -3, तो 2 VP हो गया इक्वल टू -3, तो VP हो गया मेरा -3/2। इसकी वैल्यू हो गई 1.5, वेलोसिटी को मीटर पर सेकंड में हम लोग लिखते हैं, मतलब वैल्यू हो जाएंगी -1.5 मीटर पर सेकंड। समझ में आया आपको? तो यहां पे आपका जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है निगेटिव। इसका मतलब क्या हुआ कि जो आपकी गन है, जो पिस्टल है, वो कहां जाएगी, पीछे की तरफ जाएगी, क्योंकि ये क्या है, रिकॉइल वेलोसिटी है, आपकी बुलेट आगे दौड़ेगी तो गन पीछे की ओर आएगी, है ना। समझ में आ गया होगा आपको, तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। इसी के जैसा आपको एग्जाम्पल 9.7 भी दिया है, तो उसको भी आप घर पे ट्राई करके देखो, है ना। और एक क्वेश्चन आपको 9.8 भी दिया है, उसको भी आप ट्राई करके देख सकते हो, ठीक है। दोनों भी क्वेश्चन इसी तरह से लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के ऊपर ही बेस्ट आपको दिया हुआ है ना। तो आई होप आपको जो ये लेसन है वो समझ में आ चुका है। आपको एग्जाम के लिए इंटरनल क्वेश्चंस जो भी दिए हैं उनको आप अच्छे से करो, और जो MCQs रहेंगे उनके लिए आप SCN की बुक को रेफर कर सकते हो, उसके अंदर से आपको MCQs और छोटे छोटे जो भी क्वेश्चन है वेरी शॉर्ट आंसर वाले वो आपको वहां से पूछे जाएंगे, है ना। और न्यूमेरिकल्स वगैरह आप इंटरनल वाले जितने दिए उनको अच्छे से करो, जो सॉल्व न्यूमेरिकल है उनको भी अच्छे से करो, और इंटरनल क्वेश्चन जो भी दिए हैं उनको भी आप अच्छे से स्टडी करो। ओके, थैंक यू।